रात्रि क्लास है 12 मई 1967। इट इज अ नाइट क्लास डेटेड 12th May 1967। ये वैरायटी मनुष्यों का झाड़ है। दिस इज द ट्री ऑफ द वैरायटी ऑफ ह्यूमन बीइंग्स। शास्त्रों में लिख दिया है कल्प वृक्ष। इट इज रिटन इन द स्क्रिप्चर्स कल्प वृक्ष। अब तुम बच्चों की सारी बुद्धि झाड़ में है। नाउ द इंटेलेक्ट ऑफ यू चिल्ड्रन इज टोटली कॉन्सेंट्रेटेड ऑन द ट्री। मनुष्य तो कल्प को लाखों वर्ष कह देते हैं। द ह्यूमन बीइंग्स डू से दैट द साइकिल इज ऑफ लैक्स ऑफ इयर्स। परंतु तुम्हारी बुद्धि में है। बट इट इज इन योर इंटेलेक्ट। ये चार युगों का ये कल्प सिर्फ 5000 वर्ष का। That the cycle of 4 ages is only of 5000 years. महाभारत युद्ध भी 5000 साल पहले हुआ था। The Mahabharat war took place 5000 years before. और अभी ये 5000 साल पूरे हो रहे हैं। And now the 5000 years are about to complete. क्रिश्चियंस की किताबों में भी लिखा हुआ है। It is written in the books of the Christians too. क्राइस्ट से 3000 वर्ष पहले भारत में पैराडाइज था। There was paradise in the world 3000 years before Christ. तुम्हारी बुद्धि में ये बात पक्की है। So it is firm in your intellect. ये सृष्टि का चक्र 5000 वर्ष का है, भले मनुष्य लाखों वर्ष कह देते। That the world cycle is of 5000 years, although the human beings say that it is lakhs of years. जैसे पृथ्वी पर वृक्ष हैं, वैसे ही मनुष्य सृष्टि का भी ये वृक्ष है। Like there are trees in this world, there is also the tree of the human world. उस वृक्ष को नया और पुराना कहेंगे। Those trees will be called new and old. और ये सृष्टि वृक्ष भी नया और पुराना होता है। And this tree of the human world also becomes new and old. ऐसे तो दुनिया की हर एक चीज पुरानी और फिर नई होती है। As a matter of fact, everything in this world becomes new and old. इस पुरानी सृष्टि में होता है रावण राज्य। There is Ravan's kingdom in this old world. और नई दुनिया में होता है राम राज्य। But there is the kingdom of Ram in the new world. तो आधा आधा हो गया। So it is half and half. नरक की दुनिया में सब नरकवासी पतित होते हैं। All the residents of hell are impure in the world of hell. एक भी पावन देवता नहीं। There isn't any pure deity. और स्वर्ग में सभी पावन होते हैं। But everyone is pure in heaven. एक भी पतित नहीं होता। There isn't any impure one. नई दुनिया में एक धर्म। There is one religion in the new world. और पुरानी दुनिया में अनेक धर्म। But there are many religions in the old world. ऐसा क्यों होता है? Why does it happen like this? कि पुरानी दुनिया में अनेक मते अनेक धर्म। That there are many opinions and many religions in the old world. और पावन दुनिया में एक मत एक धर्म। But there is one opinion and one religion in the pure world. क्योंकि नई दुनिया एक के द्वारा स्थापन होती। It is because the new world is established by one. और पुरानी दुनिया अनेकों के द्वारा बनाई जाती है। But the old world is made by many. पुरानी दुनिया फिर नई बनती है। The old world then becomes new. पुरानी दुनिया में अनेक मनुष्य होते हैं। There are many human beings in the old world. पुरानी को नई बनाना ये बाप का काम है। It is the father's job to make the old into new. कोई मनुष्य मात्र का काम नहीं है। It is not the work of any human being. अगर कोई मनुष्य ने मनुष्य गुरु ने नई दुनिया बनाई होती। If any human being or if any human guru had made the new world, तो पुरानी दुनिया खलास हो जानी चाहिए। Then the old world should have been destroyed. लेकिन पुरानी दुनिया खलास तो नहीं हुई।
but the old world hasn't been destroyed. Aneka aneka manushya guru aaye. Many human gurus came. Dharam pitaye aaye. The religious fathers came. Nayi nayi dharma ki dharanaye sthapan ki. They established new practices of the new religions. Lekin purana pan to khalas nahi kiya. But they didn't destroy the oldness. Purani manyataye, purani paramparaye. सब काबिज बनी रही. All the old beliefs and old traditions continue to prevail. बाप का काम है पुराने को बदलना या बनाना. The father's work is to change the old into new. तो नई दुनिया में और पुरानी दुनिया में रात दिन का फर्क है. So there is the difference of day and night between the new world and the old world. नई दुनिया है दिन, पुरानी दुनिया है रात. The new world is day and the old world is night. हम ही नई दुनिया के आदमी थे. We ourselves were in the beginning of the new world. और हम ही नई दुनिया के अंत में हैं. And we ourselves are in the end of the new world. और सबके लिए ऐसे नहीं कहेंगे. It cannot be said for all the others कि आदि में भी हैं और अंत में भी हैं. That they were in the beginning as well as in the end. नई दुनिया में हम पूजित थे. We were worthy of worship in the new world. फिर पुरानी दुनिया में हम पतित पुजारी हैं. And in the old world we are impure worshippers. और ये समझाने भी बाप ही देते हैं. And this explanation is given by the father himself. और कोई की बुद्धि में ये बात आती भी नहीं. It doesn't come at all into anyone else's intellect. कि हम ही नई दुनिया में पूजित थे. We were worthy of worship in the new world. देवता थे. We were deities. जिन देवताओं को पुरानी दुनिया में पूजा जाता है. The deities who are worshipped in the old world. बच्चे जानते हैं. The children know. बाप हर कल पर आते हैं. The father comes every cycle. और कल्प में एक ही बार आते हैं. And comes only once in a cycle. और युगों के संगम पर नहीं आते हैं. He doesn't come in the confluence of the other ages. सिर्फ कलयुग का अंत और सतयुग के आदि के संगम पर आते हैं. He comes only during the confluence of the end of the Iron Age and the beginning of the Golden Age. इसको कहा जाता है पुरुषोत्तम संगम युग. It is called the elevated confluence age. जबकि आत्मा और परमात्मा मिलते हैं प्रैक्टिकल में. When the soul and the supreme soul meet in practical. प्रैक्टिकल किसे कहा जाता है. What is meant by practical? शरीर में आत्मा है. If a soul is in the body, तो प्रैक्टिकल पार्ट धारी है. Then it is an actor in practical. तो आत्मा भी प्रैक्टिकल पार्ट बजाती है. Therefore, a soul plays a practical part. परमात्मा भी प्रैक्टिकल पार्ट बजाता है. And the supreme soul plays a practical part as well. और जब आत्मा परमात्मा मिलते हैं. And when a soul and the supreme soul meet, तो इसी पुरुषोत्तम संगम युग की महिमा हो जाती है. This elevated conference age is praised. शास्त्रों में जो भी महिमा है सब इसी पुरुषोत्तम संगम युग की है. Whatever praise there is in the scriptures belongs to this elevated conference age. पहले पहले समझाना है. First, you should explain कि बेहद का बाप है. Supreme Soul Shiv. That the Supreme Soul Shiv is the unlimited father. और हद के बाप तो सबके अपने अपने अलग अलग होते हैं. And everyone has their own separate limited father. उनकी बरसी भी मनाते हैं. They celebrate their birthday too. बेहद की बाप की भी बरसी मनाते हैं. They also celebrate the birthday of the unlimited father. शिव जयंती मनाते हैं ना. They celebrate the Shiv Jayanti, don't they? वो सभी आत्माओं का बाप है. He is the father of all the souls. मुख्य जो तीन देवताएं हैं. The three main deities.
ब्रह्मा विष्णु शंकर, उनको बाप नहीं कहेंगे। ब्रह्मा विष्णु एंड शंकर कैनॉट बी कॉल्ड फादर। सन्यासी भी दो प्रकार के होते हैं। द सन्यासीज आर ऑल्सो ऑफ टू टाइप्स। एक हठ योगी सन्यासी। वन काइंड इज द हठ योगी सन्यासीज, दोज हु परफॉर्म रिजिड फिजिकल एक्सरसाइजेस। तुम तो बेहद के सन्यासी हो। यू आर द अनलिमिटेड सन्यासीज। हठ योगी नहीं हो। यू आर नॉट हठ योगी। तुम्हारा है बेहद की पुरानी दुनिया का बेहद का सन्यास। योर्स इज द अनलिमिटेड रिनाउंसिएशन ऑफ द अनलिमिटेड वर्ल्ड। वो सन्यासी घर बार छोड़ देते हैं। दो सन्यासीज लीव द हाउस होल्ड। परंतु तुम कोई घर बार नहीं छोड़ते हो। बट यू डोंट लीव द हाउस होल्ड। तुम जानते हो कि ये सारी दुनिया पतित है। यू नो दैट द एंटायर वर्ल्ड इज इम्प्योर। किसको छोड़े और किसको ग्रहण करें। What will you leave and what will you imbibe through the intellect? इसलिए बुद्धि से सारी दुनिया को छोड़ देते। That is the reason you leave the entire world through the intellect. याद करते हो नई दुनिया को। You remember the new world. अथवा बाप के घर को। Or else the father's home. सारी दुनिया पुरानी है। The entire world is old. और ये शरीर भी पुराना है। And this body is old as well. तुम्हारी बुद्धि में है कि अब हमको नया शरीर मिलना है। It is in your intellect. We have to receive a new body now. और धर्म वालों की बुद्धि में नहीं आएगा। It will not come into the intellect of the people of the other religions. क्या? What? कि अब हमको नया शरीर मिलना है। It will not come that they have to receive a new body now. तो सब शरीर छोड़ करके चले जाएंगे। All of them will leave the body and go away. बाप कहते हैं। The father says. तुम ही नए इस विश्व के मालिक बन सकते हो। Only you can become the master of the new world. तुम्हारा शरीर ही नया, rejuvenate होता है। Your body will become new. It will rejuvenate. कंचन काया बनता है। It becomes rejuvenated. कंचन काया, a golden body. और धर्म वालों के तो नए कंचन काया शरीर नहीं बनेंगे। The bodies of the people belonging to the other religions will not become new and rejuvenated. क्योंकि वो सब हैं हठ योगी। It is because all of them are hatha yogis. और तुम हो राजयोगी। And you are rajyogis. वो लोग होते हैं अनेक प्रकार की योग सिखाते हैं। Those people teach many types of yoga. अनेक प्रकार के हठ योग हैं। There are many types of hatha yoga. परंतु बाप यहाँ कहते हैं ये योग अक्षर भूल जाओ। But here the father says, forget the word yoga. मुझे याद करो। Remember me. यहाँ तो चलते चलते बाप को याद करना है। Here you have to remember the father while walking. इसमें कोई आसन आदि लगाने की भी बात नहीं है। There is no question of performing any yogic postures. ऐसे पतित पावन बाप को याद करने से सब पाप भस्म हो जाएंगे। By remembering the father who is the purifier of the impure ones, all the sins will be burned. जब पाप भस्म होंगे। When the sins burn, तो तुम पापात्मा नहीं रहेंगे। You will no more be a sinful soul. अभी तो इस पापात्माओं की दुनिया में सब पापात्मा है। Now everyone is a sinful soul in this sinful world. सब पतित हैं। Everyone is impure. फिर जब पाप भस्म होते जावेंगे तो तुम पुण्य आत्मा बन जावेंगे। You will become a pure soul when the sins go on burning. तुम बच्चों को इस दुनिया में 3/4 सुख है। You children receive happiness for 3/4 of the time in this world. और धर्म वालों के लिए ऐसे नहीं कहेंगे। It cannot be said like this for the people of the other religions. कि उनको पौना हिस्सा सुख होता है। That they enjoy happiness for 3/4 of the time. उनके लिए कहेंगे आधा हिस्सा सुख और आधा दुख। For them, it will be said that there is happiness for half the cycle and sorrow for half the cycle.
तुम्हारा 1/4 हिस्सा दुख है। फॉर यू देर इज सोरो फॉर 1/4 ऑफ द साइकिल। 5,000 वर्ष की दुनिया में सिर्फ 1,250 वर्ष का दुख। जस्ट 1,250 ईयर्स ऑफ सोरो इन द वर्ल्ड ऑफ 5,000 ईयर्स। और बाकी 3 हिस्सा सुख। एंड द रिमेनिंग 3 पार्ट्स आर ऑफ हैप्पीनेस। तुम्हारी बुद्धि में ये 84 जन्मों की कहानी है। द स्टोरी ऑफ 84 बर्थ्स इज देयर इन योर इंटेलेक्ट। और ये समझानी तुम बच्चों के लिए है। एंड दिस एक्सप्लेनेशन इज फॉर यू चिल्ड्रन। जो पूरे 84 का चक्कर लगाते हैं। हु टेक द साइकिल ऑफ द कम्प्लीट 84 बर्थ्स। एक जन्म भी कम नहीं। देयर इज नॉट इवन अ बर्थ लेस। तुम ऑलराउंड पार्ट धारी हो। यू आर ऑलराउंड एक्टर्स। तुम्हारी आत्मा ऑलराउंड पार्ट बजाती है। यू सोल प्ले द ऑलराउंड पार्ट। इस रंगमंच पर तुम्हारा पार्ट खंडित नहीं होता। योर पार्ट ऑन दिस स्टेज इज नॉट ब्रोकन। क्योंकि तुम अखंड सेवाधारी हो। इट इज बिकॉज यू आर कॉन्स्टेंटली सर्विसेबल। आत्मा मानती है। द सोल बिलीव्स कि बरोबर मैं देवता थी। आई वॉज डेफिनेटली अ डेटी। जो आत्मिक स्थिति में पूरे पूरे टिकने वाले होंगे उनकी बुद्धि में बैठेगा कि मैं पूरा पूरा देवता थी। आई वॉज अ कम्प्लीट डेटी। This will sit in the intellect of those who are going to become completely stable in the soul conscious stage. Pura pura devata mana sola kala sampurna sarvaguna sampanna sampurna hinsaka maryada purushottam. A complete deity means complete in 16 celestial degrees, full of virtues, completely non-violent and maryada purushottam. That is the best among all the souls in following the code of conduct. अभी फिर से मैं बन रही हूँ। Now I am becoming a deity once again. और 84 जन्म भी देवताएं ही लेते हैं। And it is the deities who take 84 births. दूसरे धर्म की आत्माएं या दूसरे धर्म में कन्वर्ट होने वाली आत्माएं 84 जन्म नहीं लेती। The souls of the other religions or the souls who convert to the other religions do not take 84 births. बल सतयुग में आवेंगी। Although they come in the golden age, त्रेता में भी आवेंगी। They come in the silver age too. लेकिन उनके 84 जन्म नहीं होंगे। They don't take 84 births. वो पक्के देवता नहीं बनते। They don't become perfect deities. तो तुम बच्चे जैसे कि बायजोली खेलते रहते। It is like you children play a somersault, that is बायजोली। जैसे मंदिर में जाते हैं, परिक्रमा लगाते हैं। Like they go to the temples and do circumambulation, that is parikrama, go around a tomb or a sacred site as part of a ritual. तो सर नीचे कर देते हैं, पांव ऊपर कर देते हैं। Then they put their head down and their legs upwards. ऐसे गुलाटी लगाते लगाते परिक्रमा पूरी करते हैं। They complete the circumambulation by doing somersault. तुम्हारी भी ये 84 के चक्कर की परिक्रमा है। This is also your circumambulation of 84 births. पुरानी दुनिया में सर तुम्हारा नीचे हो जाता है। In the old world, your head goes below. और पांव ऊपर हो जाते हैं। And the feet go up. नई दुनिया में सर ऊपर और पांव नीचे हो जाते हैं। In the new world, your head goes up and the feet go downwards. तो तुम बच्चे जैसे कि बायजोली खेलते रहते। It is like you children keep playing the somersault. ये चक्र फिरता रहता है। This cycle keeps rotating. कितनी wonderful बात है कि इतनी छोटी सी आत्मा में 84 का पार्ट भरा हुआ है। It is such a wonderful thing. The part of the 84 births is filled in a very small soul. और वो भी पार्ट अविनाशी है। And the part is imperishable. ऐसे नहीं कि एक बार 84 जन्मों का पार्ट बजाई दिया तो खलास हो जावेगा। It is not that if we play the part of 84 births once, it is destroyed. जैसे वो रिकॉर्ड होते हैं। Just like those records,
दैट इज टेप्स जैसा भर दिया जाता है बार बार बजता है दे प्ले अगेन एंड अगेन एज दे आर ऑलरेडी रिकॉर्डेड परंतु वो फिर भी विनाशी होते हैं बट स्टिल दे आर पेरिशेबल और तुम्हारी आत्मा का पार्ट कब भी विनाश होने वाला नहीं एंड द पार्ट इन योर सोल इज नेवर गोइंग टू बी डिस्ट्रॉयड अनेक बार तुमने ये पार्ट बजाया है You have played this part many times. और अनगिनत बार बजाते रहेंगे. And you will keep playing it innumerable times. कितनी wonderful बात है, कितनी छोटी सी आत्मा है. It is such a wonderful thing. The soul is so small. वो record बनाने वाले होते हैं. Those who make the records. पहले बड़ा record बनाते थे. Used to make big records earlier. अभी कितने छोटे छोटे रिकॉर्ड बनाते जाते हैं नाउ दे आर मेकिंग वेरी स्मॉल रिकॉर्ड्स परंतु तुम्हारी आत्मा में जितना सूक्ष्म पार्ट भरा हुआ है बट एज मच सटल इज द पार्ट फिल्ड इन योर सोल जितना सूक्ष्म रिकॉर्ड ये तुम्हारी आत्मा है ऐसा रिकॉर्ड तो कोई नहीं बना सकता एज मच सटल रिकॉर्ड दिस सोल ऑफ योर्स इज नो वन कैन मेक अ रिकॉर्ड सो सटल वो रिकॉर्ड विनाशी है तुम्हारा रिकॉर्ड अविनाशी है दैट रिकॉर्ड इज पेरिशेबल योर रिकॉर्ड इज इम्पेरिशेबल ये तुम्हारा रिकॉर्ड टूटता फूटता भी नहीं है दिस रिकॉर्ड ऑफ योर्स डजंट ब्रेक ईदर वो रिकॉर्ड तो टूट फूट जाते हैं दोज रिकॉर्ड्स ब्रेक वो रिकॉर्ड छोटे बड़े होते हैं दोज रिकॉर्ड्स आर स्मॉल एंड बिग और तुम्हारा आत्मा रूपी रिकॉर्ड छोटा बड़ा नहीं है Your soul form record is neither small nor big. जैसे सब ज्योति बिंदु आत्मा है It is like all the other point like souls. तुम जानते हो You know. कि हम नाटक के पूरे 84 जन्म पार्ट बजाने वाले We play the part of the complete 84 births in the drama. आदि सनातन देवी देवता धर्म के हैं We belong to the ancient deity religion. बच्चों को मालूम है द चिल्ड्रेन नो कि हम पूरे 84 जन्मों का चक्कर लगा के आए वी हैव कम आफ्टर कम्प्लीटिंग द फुल 84 बर्थ्स अभी जन्म मरण का चक्कर लगाते लगाते नाउ व्हाइल गोइंग थ्रू द साइकिल ऑफ बर्थ एंड डेथ देह को धारण करते करते टेकिंग द बॉडी कंटिन्यूअसली हम देह अभिमानी बन पड़े We have become body conscious. घड़ी घड़ी देह याद आती है We remember the body again and again. तो अब practice पक्की करनी है We have to practice this firmly. हम देह नहीं है We are not the body. देह तो विनाशी मिट्टी है The body is perishable. It is mud. हम तो आत्मा है We are souls. अपन को पक्का पक्का ज्योति बिंदु आत्मा समझना है We have to firmly consider ourselves as point of light souls. आत्मा ही शरीर लेकर के भिन्न भिन्न पार्ट बजाती है The soul takes body and plays different roles. शरीर तो खलास होते जाते हैं The bodies are destroyed. हम आत्मा हैं We are souls. ये पक्का पक्का ज्ञान तुमको सतयुग में रहेगा You will have this knowledge firmly in the golden age. अभी क्या होता है What happens now? है? अभी बीच बीच में भूल जाते हैं वी फॉरगेट इन बिटवीन अभी क्यों नहीं रहता सत्युग में क्यों रहेगा व्हाई इज इट नॉट देयर नाउ व्हाई विल इट बी देयर इन द गोल्डन एज अभी इसलिए भूल जाता है वी फॉरगेट नाउ बिकॉज कि जो पक्की पक्की आत्मा न बनने वाले हैं दोज हु आर नॉट गोइंग टू बिकम परफेक्ट सोल्स पूरे 84 का चक्कर पार्ट न बजाने वाली आत्माएं हैं द सोल्स हु आर नॉट गोइंग टू प्ले द पार्ट इन द साइकिल ऑफ द कंप्लीट 84 बर्थ्स अखंड पार्ट बजाने वाली जो आत्माएं नहीं हैं दोज हु आर नॉट गोइंग टू प्ले अ कंटीन्यूअस पार्ट उनकी संख्या इस दुनिया में बहुत ज्यादा है देयर पॉपुलेशन इज वेरी हाई इन दिस वर्ल्ड और तुम जो पक्का पक्का आत्मा का पार्ट बजाते हो बट यू Who play the part of a perfect soul? अखंड पार्ट धारी हो. Who are continuous actors? पूरे 84 के चक्र का पार्ट बजाते हो. तुम बहुत थोड़े हो.
who play the complete part of the cycle of 84 births are very few. तो उनके संग का रंग लगता रहता है. Their company colors you. उनकी vibration का असर पड़ता है. Their vibration affects you. दृष्टि का असर पड़ता है. Their vision affects you. और तुम अपन को आत्मा समझना भूल जाते. And you forget to consider yourselves to be souls. ये संग के रंग की बलिहारी है. This is the sacrifice given for the color of the company. जैसा संग, as the company you keep, वैसा रंग लग जाता है. So you are colored. तुम जानते हो सत्युग में बुद्धि में रहता है कि बस अब तो हमको ये शरीर छोड़ना है. You know that in the golden age, it will be there in the intellect. We have to leave the body now. That is all. नया शरीर लेना है. We have to take a new body. ये पुराना शरीर छोड़ करके नया सत्व प्रधान शरीर मिलेगा. After leaving this old body, we will get a new, completely pure body. सर्प का मिसाल भी दिया जाता है. An example of the snake is also given. ये मिसाल तो इस समय का है. This example is of the present time. वो भी पुरानी खल छोड़ता है, नई खल धारण करता है. It takes on a new skin after leaving the old skin. ऐसे ही तुम भी पुराना चोला छोड़ेंगे. Similarly, even you will leave the old body. और नया निरोगी चोला धारण करेंगे. And take a new disease-free body. परंतु तुम तो आत्मा हो. But you are a soul. वो तो सिर्फ शरीर रूपी चोला छोड़ता है. It, that is the snake, only leaves the body-like dress. उसकी कोई आत्मा चेंज नहीं हो जाती. Its soul doesn't change. और तुम्हारी तो पहले आत्मा बदल जाती है. And your soul changes first. रिजुविनेट हो जाती है. इट बिकम्स रिजुविनेटेड. निरोगी आत्मा बन जाती. द सोल बिकम्स डिजीज फ्री. माना निर्विकारी बन जाती. मीनिंग इट बिकम्स फ्री फ्रॉम वाइसेस. पहले आत्मा निर्विकारी बने. फर्स्ट द सोल शुड बिकम फ्री फ्रॉम वाइसेस. फिर शरीर निर्विकारी मिले. एंड देन इट विल गेट अ बॉडी विदाउट वाइसेस. जैसे वो सर्प का मिसाल देते हैं. जस्ट एज द एग्जाम्पल ऑफ द स्नेक इज गिवन. वो भी तीन चार बार अपनी खल त्यागता है. इट लीव्स इट्स स्किन 3-4 टाइम्स. ऐसे ही तुम भी शूटिंग पीरियड में 3-4 बार अपनी आत्मा के स्वभाव संस्कार को चेंज करते हो. सिमिलरली इवन यू सोल्स चेंज योर नेचर एंड संस्कार्स 3-4 टाइम्स इन द शूटिंग पीरियड. अंत में आत्मा परिपक्व स्टेज में पहुंच जाती है. इन द एंड द सोल रीचेस द परफेक्ट स्टेज. तब शरीर का परिवर्तन होता है. देन द बॉडी ट्रांसफॉर्म्स. पहले आत्मा रूपी बीज का परिवर्तन. फर्स्ट द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द सीड लाइक सोल टेक्स प्लेस. फिर शरीर का परिवर्तन. देन द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द बॉडी टेक्स प्लेस. जब तुम आत्मिक स्थिति में स्थित हो जाते हो. When you become stable in the soul conscious stage, तो सारी दुनिया में पीस स्थापन करने के निमित्त बनते हो. You become instruments for establishing peace in the whole world. खुद ही देह अभिमान में. If we ourselves are body conscious, तो दुनिया में तो क्या अपने घर परिवार में भी पीस स्थापन नहीं हो सकती. We cannot establish peace even in our household. Leave the world alone. ये भी जानते हो. You know that. कि दुनिया में पीस स्थापन करवाने वाला बाप है. शिव बाबा. The one who makes peace in the world is the father, Shiv Baba. वो आया हुआ है. He has come. उस बाप से तुमको प्राइज भी बहुत मिलती है. You also receive many prizes from the father. तुम अवर प्योर बाप की श्रीमत पर सारे विश्व पर पीस स्थापन कर रहे हो.
You are establishing peace in the entire world on the Srimad of the Ever Pure Father. तुम्हारी बुद्धि में है. It is there in your intellect. कि हम ही नर से श्री नारायण जैसे और नारी से श्री लक्ष्मी जैसे पद को प्राप्त कर रहे. We are achieving a position like that of Sri Narayan from a man and Sri Lakshmi from a woman. बाप भी कहते हैं कि हम तुमको राजयोग सिखाए रहा हूँ. The father says too, I am teaching you Rajyog. और कोई मनुष्य मात्र तुम्हें राजयोग नहीं सिखा सकता. No other human being can teach you Rajyog. इसलिए अब तुम्हें पूरा पुरुषार्थ करना है. That is why you have to make full effort now. क्योंकि मैं कल्प में एक ही बार आता हूँ. It is because I come only once in a cycle. अब पूरा पुरुषार्थ नहीं किया. If you don't make full effort now, तो फिर कब भी नहीं कर सकेंगे. You can never make it. तुम जानते हो कि तुम्हारा ज्ञान भी गुप्त है. You know that your knowledge is secret. गुप्त ज्ञान है. It is secret knowledge. सब कोई इसकी गहराई को नहीं समझ सकते. So not everyone can understand its depth. उस गीता में भी लिखा हुआ है. It is written in the Gita as well. गुह्यात गुह्यतरम ज्ञानम. The deepest knowledge. गुह्यात गुह्यतरम ज्ञानम. जैसी जैसी महीन बुद्धि बनती जाती है. The more subtle the intellect becomes. उतना उतना गुह्य ज्ञान धारण करती जाती है. The deeper the knowledge it understands. तुम्हारा योग भी गुप्त है. Your remembrance is also hidden. कोई जान नहीं सकता. Nobody can come to know. कि कौन कितना याद में रहता है. Who stays in remembrance to what extent. तुम्हारा प्रारब्ध भी गुप्त है. Your fruit is also hidden. भारत में तुम अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हो. You are establishing your capital in India. और वो राजधानी भी गुप्त स्थापन कर रहे हो. And you are establishing that capital secretively. वो भी कोई गुरु की मत पर नहीं. And that too, not on the direction of some guru. ऊंचे ऊंचे बाप की मत पर स्थापन कर रहे. You are establishing it on the direction of the highest and high father. बाप आते ही हैं पुरानी दुनिया का विनाश करने, पुरानी राजधानी का विनाश करने. The father comes to destroy the old world, to destroy the old capital. और नई दुनिया की स्थापना करने, नई दुनिया की नई राजधानी स्थापन करने के लिए. And to establish a new world, to establish a new capital. अभी आए हुए. Now he has come. कोई हथियार पवार चलाने की भी बात नहीं है. There is no question of using weapons. तुम्हारे तो ज्ञान के अस्त्र शस्त्र हैं. Your weapons are the weapons of knowledge. ज्ञान बाणों से तुम झूठी दुनिया की झूठी बातों को काटते रहते हो. You keep refuting the false issues of the false world with the arrows of knowledge. बाकी कोई एक्स्ट्रा आवाज करने की भी बात नहीं. Other than that, there is no question of making more noise. कि लाउड स्पीकर आदि लगाना है. That is to use a loud speaker. बाजे गाजे बजाने हैं. Play trumpets etc. वो भक्ति मार्ग में तो कितना शोरगुल करते हैं. They make a lot of noise in the path of devotion. तुम्हारा तो कोई आवाज नहीं. You don't make any noise. सिर्फ बाप की याद में रहना है. You only have to stay in the remembrance of the father. परंतु इस याद में ही बहुत विघ्न पड़ते हैं. But a lot of obstacles come in the remembrance. पढ़ाई तो इतनी सहज है कि इसमें कोई विघ्न नहीं पड़ता. The study is so easy that no obstacles come in it. याद में विघ्न पड़ते हैं. Obstacles come in the remembrance. क्यों? Why? वो 63 जन्मों का कर्मों का हिसाब ज्ञान में क्यों नहीं आता? Why don't the accounts of the 63 births come that is interfere in knowledge? याद में ही क्यों आता है? Why does it come in the remembrance only? याद में इसलिए आता है. It comes in the remembrance because
कि जिसकी हमें याद करते हैं, the one whom we remember, उसमें कोई पाप साप नहीं है, doesn't have any sin, etc. वो निष्पाप है, he is free from sins, निष्कलंक है, he is unblemished. और उसकी याद में टिकने वाले को, and the one who stays in his remembrance, पूर्व जन्मों के जो हिसाब किताब है उनका मुकाबला जरूर करना पड़ता है, definitely has to confront the accounts of the previous births. वो अपना हिसाब किताब लेने के लिए सामने आ खड़े होते हैं, they the person think come in front of them to clear the accounts. परंतु बाप कहते हैं, but the father says, ये तुम्हारा पुरुषार्थ है, this is your effort, alertness है, it depends on your alertness. जो जितना याद करेंगे, whoever remembers to whatever extent, और पाप कर्मों को भस्म करते रहेंगे, and keeps destroying the sinful actions, वो जल्दी मेरे स्वरूप को पहचान लेंगे, they will recognize my form quickly, नजदीक पहुंच जाएंगे, and come close to me, फिर कोई विघ्न नहीं पड़ेगा, then no obstacles will come. जब तक पूर्व जन्मों का लेप छेप है, until there are the accounts of the previous births, छिलका चढ़ा हुआ है, until the husk is there, तब तक ये विघ्न आते, these obstacles come. बाकी ज्ञान तो बहुत सहज है, as for knowledge it is very easy. बच्चों में भाषण करने की भी बहुत होशियारी चाहिए, the children should be tactful while giving speech. कांग्रेसियों में भी कोई कोई नेताएं भाषण करने में बहुत होशियार होते थे, इन द कांग्रेस पार्टी टू सम लीडर्स वर वेरी गुड एट गिविंग स्पीच. अभी तुम उनको भी जगाते रहते हो, नाउ यू कीप अवेकनिंग देम टू, वो फिर सो जाते हैं, दे स्लीप अगेन. खास करके जो साहूकार होते हैं वो तो झट सो जाते हैं, especially the rich sleep instantly. क्यों सो जाते हैं? Why do they sleep? गरीब उठाए लेते हैं और साहूकार सो जाते हैं. The poor take knowledge and the rich sleep. अभी अभी सुनते हैं, अभी अभी सो जाते हैं. They listen just now and sleep instantly. ऐसा उनको क्यों होता है? Why does it happen to them? गरीब जल्दी क्यों उठाते हैं? Why do the poor take it quickly? क्योंकि वो इसी दुनिया में अपन को स्वर्ग में समझते हैं. It is because they, the rich, consider themselves to be in heaven in this world itself. वो समझते हैं हम स्वर्ग में बैठे हैं. They think that they are sitting in heaven. और जिनके पास पैसा नहीं है वो नरक में बैठे. And those who don't have money are sitting in hell. बाप कहते हैं ये सारी दुनिया नरक है. The father says this entire world is hell. जिनको अभी दिखाई पड़ता है कि यहाँ स्वर्ग है. For those to whom it appears that it is heaven here. उनको आगे चल के पता पड़ता जाएगा कि ये दुनिया नरक है या स्वर्ग है. They will come to know in future whether this world is heaven or hell. वो समझते हैं हम यहाँ स्वर्ग में बैठे हैं. They think they are sitting in heaven. और गरीब निवाज बाप के बच्चे समझते हैं कि हम नरक में बैठे हैं. And the children of the father who is merciful to the poor think that they are sitting in hell. तो पुरुषार्थ कौन करेगा? Then who will make efforts? जो दुख अनुभव करता है वो पुरुषार्थ करेगा. The one who experiences sorrow will make efforts. वो अपने ही नशे में रहते. They, the rich, will remain in their own intoxication. तो तुम उनको जगाते हो. You awaken them. वो बार बार सो जाते हैं. They sleep again and again. गरीब जास्ती उठावेंगे. The poor will take more knowledge. साहूकारों की तकदीर में कम है. It is less in the fortune of the rich. इसलिए वो ऐसे ज्ञान को उतना नहीं उठावेंगे.
That is why they will not take this knowledge to that extent. साहूकार वहाँ गरीब हो जाएंगे. The rich here will become poor there. और यहाँ के गरीब जो ज्ञान उठावेंगे वो वहाँ साहूकार हो जाएंगे. And the poor who take knowledge here will become rich there. बाप आकर के कितना चेंज कर देते हैं. The father comes and brings about such a drastic change. दिन को रात और रात को दिन बनना ही है. The night has to become day and the day has to become night. रावण आते हैं तो दिन को रात बनाते हैं. Ravan comes and makes the day into night. और राम बाप आते हैं तो रात को दिन बनाते हैं. And when the father Ram comes, he makes the night into day. यहाँ तो बाप कहते हैं. Here the father says कि तुम्हारा पति मरे या कुछ भी हो जाए. Even if your husband dies or whatever happens, तुम खुशी की तालियां बजाते रहो. You keep clapping the claps of happiness. ये खुशी की तालियां अंदर में बजनी चाहिए या दूसरों को दिखाने के लिए बजावेंगे? Should these claps of happiness clap inside or will you clap to show the others? अंदर में तालियां बजती रहे. Let the claps clap inside. दूसरों को दिखाने की बात नहीं है. It is not about showing the others. दिखावा करेंगे तो सर्विस होगी या डिसर्विस होगी? If you show off, will it result in service or disservice? Disservice हो जाएगी. It will result in disservice. तो तुम खुशी का हलवा खाओ. Eat the halwa of happiness. तो लोग ताज्जुब खाएंगे. Then the people will be astonished. कि इनको तो कोई असर नहीं होता. That there is no effect on these people. समझेंगे कि ये नष्ट मोह है. They will think that they have conquered attachment. परंतु जान नहीं सकते. But they cannot know. कि इनको नष्ट मोह बनाने वाला कौन है? Who makes them नष्ट मोह? प्रैक्टिकल में ऐसी बहुत बच्चियां हैं जो ऐसी खुशी का नजारा दिखाती भी हैं. There are many daughters who show in practice such scenes of happiness too. समझती है वो गया दूसरा पार्ट बजावे. फिर हम काहे को दुखी हो? They think he the husband went away and will play another part. Then why should we become sad? अच्छा. All right. बच्चों को good night. Children, good night. Oh.